or multi-components, maybe it will be about how to calculate the number of trays in a distillation column. क्योंकि आप एक इंजीनियर का भाई सबसे पहले ये कि नंबर ऑफ ट्रेस कितनी लगानी है ट्रेस और फिर ट्रे की स्पेसिंग, लेकिन ट्रे की स्पेसिंग और टोटल वो आ जाता है पे प्लांट डिजाइन में। जैसे लास्ट में आपको बताया बियर्स डाउन कमर्स जो कंपैरिजन है बिटवीन सीव ट्रेस वेल ट्रेस बबल कैप्स वो डिफरेंट है वो प्लांट डिजाइन में। लेकिन हमारा जो एसएचएमटी में ज्यादातर है वो ये होगा कि हाउ मेनी नंबर ऑफ प्लेट्स will be required to achieve a particular purification of a specific system. यानी कि बेंजीन और टोलीन की हमें लेट से बेंजीन को 100% हमें चाहिए, उसके लिए हमने डिस्टिलेशन कॉलम में कितनी प्लेट्स लगानी, उसके लिए फिर मुख्तलिफ लोगों ने मेथड्स प्रपोज किए हैं, लाइक लुईस सॉरल, लुईस और सॉरल ने मिलकर एक मेथड प्रपोज किया, इट वॉज देन यू कैन से मॉडिफाइड by McCabe Thiele, तो वो हम पढ़ेंगे लुईस सॉरल और McCabe Thiele में। उनकी बेस क्या है, उनकी बेस है सिंपल मटेरियल बैलेंस, जो आप पहले भी पढ़ चुके हैं मटेरियल बैलेंस ऑन द कॉलम। मटेरियल बैलेंस है कुछ इक्वेशंस डिराइव होती हैं, उन इक्वेशंस को यूज करते हुए हम नंबर ऑफ प्लेट्स निकाल सकते हैं। तो देखें, इन ऑर्डर टू डेवलप अ मेथड फॉर द डिजाइन ऑफ डिस्टिलेशन यूनिट्स, अब डिजाइनिंग की तरफ हाई लेवल पे जा रहे हैं, to give the desired fractionation it is necessary to develop an analytical approach which enables the necessary number of trays to be calculated. So the energy and material flows over the trays, the condenser and the reboiler must be established. This thermodynamic data is also necessary. The required diameter of the column will be dictated by the necessity to accommodate the desired flow rates to operate within the available drop in pressure while at the same time affecting the desired degree of mixing of the streams on each tray. ab inhone wo kaha ki ye to inhone tamheed band diya hai ki humne kya karna hai. ab dekhen ye plates hain jinka inhone kuch naam diye hue hain, ye plate n hai, ye upar wali plate which is signified by n plus 1 and the below plate signified by n minus 1. ye plate n jo hai wo receive kar rahi hai vapors from plate n minus 1, vn minus 1 इसमें एंटर हो रही है, ln plus 1 जो लिक्विड जाहिर है नीचे जा रहा होगा, तो ये ऊपर वाली प्लेट से इसमें दाखिल हो रहा है, तो this is receiving vn minus 1 from the plate below and ln plus 1 from the plate above, while it is giving off vn vapors to the plate above and it is giving off liquid ln to the plate below. इस पे अब हम काम करते हैं। So four streams are involved, जो कि मैंने अभी बता दिया। The action of the plate is to bring about mixing, so that the vapor Vn of composition Yn, a composition Yn, Yn here is the concentration of more volatile component in the vapor phase, ठीक है? और Xn होगा concentration of the more volatile component in the liquid phase, ठीक है? तो Yn here is the composition of the concentration of the more volatile component in the vapor phase on plate n. It approaches equilibrium with the liquid ln of composition xn. जैसे कहें कि ideally हम यही चाहते हैं कि plate क्या करे कि जो Yn और xn है वो equilibrium reach कर। So the streams ln plus 1 and Vn minus 1 जो कि ऊपर और नीचे से आ रहे हैं cannot be in equilibrium and during the interchange process on the plate, interchange kya hogi ki ln plus 1 change ho jayegi into ln, ln jo hai uski composition different hogi ln plus 1 se. The streams ln plus 1 and vn minus 1 cannot be in equilibrium and during the interchange process on the plate, some of the more volatile component is vaporized from the liquid ln plus 1, decreasing its concentration to xn. And some of the less volatile component is condensed from vn minus 1, increasing the vapor concentration to yn. Ye samajh mein hai? That is, uski concentrations change ho jayenge. Now the heat required to vaporize the more volatile component from the liquid is supplied by partial condensation of the vapor Vn minus 1.
Thus, the resulting effect is that the more volatile component is passed from the liquid running down the column to the vaporizing up, whilst the less volatile component is transferred in the opposite direction. ये last week भी हमने बात की थी कि वक्त गुजरने के साथ क्या होगा कि वेपर में से जो less volatile component है वो लिक्विड में एंटर होता रहेगा और लिक्विड से जो मोर वोलेटाइल कंपोनेंट है वो वेपर में एंटर होता रहेगा और इस तरह जैसे जैसे वेपर ऊपर जाएगा उसमें मोर वोलेटाइल कंपोनेंट की कंसंट्रेशन बढ़ती रहेगी और जैसे जैसे लिक्विड नीचे जाएगा उसमें लेस वोलेटाइल कंपोनेंट की कंसंट्रेशन बढ़ती रहेगी. अब हम डालते हैं हीट बैलेंस इस पे ओवर द प्लेट एंड. A heat balance across plate end may be written as अब ये इसमें आ रहा है input ln plus one जो ऊपर वाली plate से आ रहा है into its enthalpy plus vn minus one जो नीचे वाली plate से जा रहा है into its enthalpy is equal to vn hn v जो plate end से जा रहा है यानी कि going plus ln hn l जो अगेन प्लेट एंड से जा रहे हैं ये आ रहे हैं इसमें इनपुट है ये आउटपुट है प्लस लॉसेस प्लस हीट ऑफ मिक्सिंग सही. नाउ दिस इक्वेशन इज डिफिकल्ट टू हैंडल फॉर द मेजॉरिटी ऑफ मिक्सचर्स एंड सम सिंपलीफाइंग अजम्पशंस आर यूजुअली मेड. तो जो हम जाहिर है हमेशा जैसे बर्नौलीज इक्वेशन है कंटिन्यूटी इक्वेशन है बहुत सी अजम्पशंस करने के बाद हम सिंपलीफाइड इक्वेशन बनाते हैं जिसको फिर हम इजीली यूज कर सकते हैं फॉर प्रैक्टिकल सिचुएशंस. फॉर सच मिक्सचर्स अब क्या कह रहे हैं सबसे पहले तो ये है कि गुड लैगिंग के साथ हीट लॉसेस को निग्लेक्ट कर दें और हीट ऑफ मिक्सिंग जीरो कर दें ये कह के कि ये आइडियल सिस्टम दोनों चीजें खत्म. अब रहेगी ये इससे हम क्या चीज गेन कर सकते हैं देखें One mole of vapor Vn minus one on condensing releases sufficient heat to liberate one mole of vapor Vn. देखिए ना, one mole of vapor Vn minus one on condensing. Vn minus one जितना भी है वो उसका one mole जो vapor है वो condensation से यानी कि आप समझ लें benzene है. Benzene इसमें जो condensation से वो उसकी heat liberate हुई है. रिलीज हुई है वो उतनी होगी जितनी वेपराइज होने के लिए रिक्वायर्ड होगी. ठीक है तो हम कह सकते हैं कि दिस HN minus 1 V is equal to HN V. जब ये दोनों इक्वल हैं तो VN is equal to VN minus 1. So it follows that since HN V is equal to HN minus 1 V, so VN is equal to VN minus 1, so that the molar vapor flow is constant up the column. Unless material enters or is withdrawn from the section. तो ये बड़ी important है. इसका मतलब ये है कि हमने ये heat balance लगा दी है, establish किया है कि यहाँ पे पूरे जो V जा रहा है, ये जरूरी नहीं यहाँ पे V different हो, यहाँ different हो, यहाँ different. हम ये assume कर सकते हैं कि तमाम जो ये section है, यहाँ पर V एक same है. यानी अगर यहाँ पे लेट से 60 किलो मोल वी है वॉल्यूम है वेपर है जो राइज कर रहा है तो यहाँ पे भी 60 होगा आगे भी 60 होगा. ये हमारे लिए आगे कैलकुलेशंस में बड़ी मदद दे देगा. हर प्लेट पे तो बड़ा मुश्किल है ना. अब 60 है किसी पे 57 है और रियलिस्टिकली हो सकता है कोई फर्क हो लेकिन वो क्या अनलेस यहाँ पे कहीं पे हम कोई मटेरियल एंटर कर रहे हो या यहाँ से कोई स्ट्रीम हम विथड्रॉ कर रहे हो तो जाहिर है फर्क पड़ता है. तो यानी कि कॉलम में जो कॉन्स्टेंटली फ्लो कर रहा है ना वो सेम होगा भी. इसी तरह वो आगे क्या कहते हैं The temperature change from one plate to the next will be small and HNL may be taken as equal to HN minus 1L, HN plus 1L. Applying these simplifications to equation 11.32, it is seen that अब चूंकि HNL equal हो गया HNL plus 1L के क्योंकि वो कह रहे हैं कि लिक्विड का एंथैल्पी क्या होती है चेंज इन टेम्परेचर. वो कह रहे हैं कि लिक्विड की जो एंथैल्पी है चेंज इन टेम्परेचर वो टेम्परेचर में इतना फर्क ही नहीं है हमने ये अज्यूम किया है तो इसलिए ln will be equal to ln plus 1. तो इसे एक और चीज होगी कि ना सिर्फ v बल्कि l भी थ्रू आउट द कॉलम सेम है. सो दैट द मोड्स ऑफ लिक्विड रीफ्लक्स आर आल्सो कांस्टेंट इन दिस सेक्शन ऑफ द कॉलम. दस
Vn and Ln are constant over the rectifying section and Vm and Lm are constant over the stripping section. But इससे ये पता चल रहा है कि Vm will not be equal to Vn. उसकी वजह क्या है? क्योंकि देखें, feed enter हो रही है बीच में. अब feed enter होने से जाहिर है कि different हो जाएगी. तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि Ln will not be equal to Lm and Vm will not be equal to Vm. लेकिन Ln जो है तमाम जो rectifying section है feed से ऊपर वाली तमाम plates में जो liquid flow कर रहा है उसका हम constant molar flow ले सकते हैं. जो vapor flow कर रहा है उसको constant ले सकते हैं और नीचे वालों को भी constant ले सकते हैं. So for these conditions there are two basic methods for determining the number of plates required. अब ये चीज establish होने के बाद अब हम जाएंगे equations, equation formation में. तो पहला मेथड जो दिया था वो था सोरल ने और उसको फिर लुईस ने मॉडिफाई किया था और दूसरा मिकेब और कील ने दिया था. अब हम इनको देखते हैं. जो लुईस सोरल मेथड है, द लुईस मेथड इज यूज्ड हियर फॉर बाइनरी सिस्टम्स एंड आल्सो फॉर मल्टी कंपोनेंट मिक्सचर्स. दिस मेथड इज आल्सो द बेसिस ऑफ मॉडर्न कंप्यूटराइज्ड मेथड्स. यानी कि ये चूंकि इक्वेशन बेस्ड है तो इक्वेशन आप जाहिर है एक्सेल या कोई भी पॉलीमैथ या आपके पास मैटलैब इफ यू हैव एनी सॉफ्टवेयर मैथमेटिकल सॉफ्टवेयर देन यू कैन यूज दिस मेथड टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स. तो ये लुईस सॉरल मिकेब क्यूल जो है ना वो है आप कह सकते हैं ग्राफिकल मेथड. देखिए ये वो ग्राफिकल है, वो ऐसे है जैसे शायद अब्जॉर्प्शन मेथड में आपने किया होगा सीढ़ियां जो बनाते हैं. बिल्कुल वही है कि ऑपरेटिंग लाइन इक्विलिब्रियम का वो सीढ़ियां बनानी है और दूसरे नंबर ऑफ प्लेट्स. ठीक. सो द मिकेब थ्योरम मेथड इज पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट सिंस इट इंट्रोड्यूसेस द आइडिया ऑफ द ऑपरेटिंग लाइन व्हिच इज एन इंपॉर्टेंट कॉमन कॉन्सेप्ट इन मल्टी स्टेज ऑपरेशंस. लीचिंग में भी यही चीज आ जाती है, एब्जॉर्प्शन में भी यही चीज आ जाती है. नाउ कैलकुलेशन ऑफ द नंबर ऑफ प्लेट्स यूजिंग द लुईस सोरल मेथड. ये बड़ा आसान है. आप ऐसे ये करना है, टॉप ऑफ द कॉलम और बॉटम ऑफ द कॉलम पे मटेरियल बैलेंस लगा दो. मटेरियल बैलेंस से जाहिर है कुछ इक्वेशंस निकलेंगे. सो ये कुछ चीजें उन्होंने नोमेनक्लेचर डिफाइन किया है कि बाइनरी फीड, फीड को हम एफ से करेंगे डिनोट इस बुक में. फीड इज डिस्टिल्ड टू गिव अ टॉप प्रोडक्ट को डी से कर रहे हैं और बॉटम प्रोडक्ट को डब्ल्यू से. अच्छा, इसमें जो मोर वोलेटाइल कंपोनेंट की कंपोजिशन है वो कैसे? एक्सएफ है फीड में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट, एक्सडी है टॉप प्रोडक्ट में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट, एक्सडब्ल्यू है बॉटम प्रोडक्ट में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट. यानी कि अगर स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि वी आर ट्राइंग टू डिस्टिल बेंजीन एंड टोलीन, द टॉप प्रोडक्ट कंटेन्स 95% बेंजीन, तो एक्सडी इज इक्वल टू 0.9 and the bottom product contains 95% toluene. तो XW क्या होगा? 95% toluene. अब वो toluene है तो 0.05. ठीक है, minus करके ना 1 minus 0.95. तो वहाँ से आपको मतलब ये statement से पता चल जाएगा कि what is XD, what is XF and what is XW. Okay. So as the vapor VT rising from the top plate is condensed and the part is run back as liquid at its boiling point to the column as reflux. अब कुछ जो है वो वापस जा रहा है, ये reflux है. इसका मतलब ये है कि जो reflux है वो क्या होता है, जैसे आज जो practical था उसमें कि reflux ratio is equal to ln over T. यानी कि जितना वापस आ रहा है डिवाइडेड बाय टी. अगर रिफ्लक्स रेशियो 2 है तो यानी कि ln ओवर t इज इक्वल टू 2. रिफ्लक्स रेशियो 3 है तो ln ओवर t इज इक्वल टू 3. क्योंकि ये जो वापस आ रहा है ln ओवर t. अच्छा, अब हम जब इस पूरे पे मटेरियल बैलेंस लगाएंगे, इसमें देखिए क्या चीज आ रही है. vn आ रहा है फ्रॉम द बॉटम प्लेट, तो vn इज इक्वल टू क्या चीज जा रही है, ln प्लस 1 लिक्विड जा रहा है और d जा रहा है कॉलम से. तो Vn input is equal to Ln plus 1 plus D. अब हम ये establish कर चुके हैं कि पूरे ये जो ऊपर वाला rectifying section है इसमें मैं कर सकता हूँ कि Ln plus 1 is equal to Ln. सारे में Ln plus 1 या Ln plus 2 या Ln plus 3
वो पूरे रेक्टिफाइंग सेक्शन में, इस पूरे सेक्शन में एल एन डी है और वी एन है सेम, तो इसलिए यहाँ पे हम इन्होंने आगे जाके किया है एल एन में रिप्लेस, हम यहाँ पे बिही कर सकते हैं ठीक है। अब इन्होंने क्या किया इसमें, अब मल्टीप्लाई करिए फॉर द मोर वोलेटाइल कंपोनेंट, उसके लिए क्या करेंगे कि इन तमाम जो टर्म्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर दें उसकी कंपोजिशन से मोर वोलेटाइल पर। सो एक्सप्रेसिंग दिस बैलेंस फॉर द मोर वोलेटाइल कंपोनेंट गिव्स y n v n, यानी कि कंपोजिशन ऑफ द मोर वोलेटाइल कंपोनेंट इन द पेपर्स इज इक्वल टू ln plus 1 xn plus 1 कंपोजिशन इन द लिक्विड प्लस dxd, क्योंकि वो टॉप प्रोडक्ट में कंपोजिशन xd है ठीक है। तो हमने तमाम को उसके कंपोनेंट से मल्टीप्लाई कर दिया, KCP पे 2 में भी आप ये करते थे, ये f is equal to d plus w, फिर कंपोनेंट है f में कोई चीज है बेंजीन बैलेंस लगा रहे हैं 0.6 f is equal to 0.9 d plus b, वही काम किया, बस हमें अभी वैल्यूज नहीं पता तो हमने उसकी जगह सिंबल्स लगा। दस अब yn अगर यहाँ से निकाले तो ये आपके पास इक्वेशन बन जाएगी और इस इक्वेशन में ln plus 1 की जगह ln फिट कर, ये आपके पास जो टॉप है ना, टॉप ऑपरेटिंग लाइन की इक्वेशन, यानी कि टॉप ऑपरेटिंग लाइन ये है yn is equal to ln over bn xn plus 1 plus d over bn xd। इसी तरह हम करेंगे बॉटम पे, बॉटम similarly taking a material balance for the total streams for the more volatile component from the bottom to above plate m, noting that ln is equal to ln plus 1 gives, ab ye dekhen bottom mein kya kya cheez aa rahi hai, ln plus 1 aa raha hai liquid aur vm ja raha hai aur w bhi ja raha hai, yani ki ln is equal to vm plus w, to ln is equal to vm plus w, और अगेन उसको जब मल्टीप्लाई को करेंगे xn plus 1 से, bn को करेंगे ym से और w को करेंगे xw से, तो फाइनली आपके पास ये इक्वेशन। सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ द बॉटम ऑपरेटिंग। नाउ दिस इक्वेशन व्हिच इज सिमिलर टू इक्वेशन 11.35 जो कि टॉप ऑपरेटिंग लाइन के लिए, गिव्स द कॉरेस्पॉन्डिंग रिलेशन बिटवीन द कंपोजिशंस ऑफ द वेपर राइजिंग टू अ प्लेट and the liquid on the plate for the section below the feed plate. These two equations are the equations of the operating line, top and the bottom. Now, in order to calculate the change in composition from one plate to the next, the equilibrium data used to find the composition of the vapor above the liquid and the enrichment line to calculate the composition of the liquid on the next plate. This method may then be repeated up the column. Up, ये जो इन्होंने इस पैराग्राफ में लिखा है उसकी हम डेमोन्स्ट्रेशन देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। तो आपकी एग्जाम्पल हम करते हैं तो इन्हीं इक्वेशन की मदद से हम इजीली इसको कैलकुलेट करें कि कितनी प्लेस। ये क्वेश्चन आपने जहन में रखी, क्या है पहले हम देखें, वाई एन इज इक्वल टू एल एन ओवर बी एन xn plus 1 plus d over bn xdb and ym is equal to lm over bm xm plus 1 minus w over bm xd. Also we know that ln over d is equal to reflux ratio. And अच्छा अब जो LM है, LM will be equal to LN plus F, ये भी equation जाहिर है आपके पास feed आएगी ना, जो bottom है उसमें जो LN होगा उसमें plus करेंगे feed तो फिर आपके पास LM। तो ये कुछ equation है जो मैं आपको याद होनी चाहिए, material balance अभी हमने लगा के ये निकाली है। तो अब देखते हैं ये practical problem सामने आते हैं, बेंजीन और टोलुइन।
अगर यहाँ पे टॉलीन दे देते 40% टॉलीन तो एक्सएफ क्या होता 0.6 इज टू बी सेपरेटेड टू गिव अ प्रोडक्ट कंटेनिंग 90 मोल परसेंट बेंजीन एट द टॉप यानी कि एक्सवी इज इक्वल टू 0.9 and a bottom product containing not more than 10 mole percent benzene xw is equal to 0.1 the feed enters the column at its boiling point ye jo statement hai the feed enters the column at its boiling point ye bhi aage jaake ye bhi badi significant hoti hai ki feed ko aap cold feed enter kar rahe hain boiling point mein kar rahe hain as a vapor kar rahe hain saturated vapor wagera wo q lines wo concept aa gaya hai abhi is par kar rahe hain And the vapor leaving the column, which is condensed but not cooled, provides reflux and product. It is proposed to operate the unit with a reflux ratio of 3 kmol per kmol of product, ln over D3. It is required to find the number of theoretical plates needed and the position of entry for the feed. The equilibrium diagram is shown in figure. Acha, equilibrium diagram mein kya hai? Shown hai. तो हम जाहिर है डेटा आपको दे दिया जाएगा फॉर बेंजीन एंड ऑल तो ये जो इक्विलिब्रियम वो है ना आप सिर्फ इस पे नजर रखें बाकी चीजें आप इग्नोर करें कि ये है इक्विलिब्रियम बाय यूजिंग द इक्विलिब्रियम डेटा फॉर बेंजीन एंड ऑल राइट और ऑन द एक्स एक्सिस वी हैव एक्स यानी कि द मोल फ्रैक्शन ऑफ मोर वोलेटाइल कंपोनेंट इन द लिक्विड And on the y-axis we have y, the mole fraction of more volatile component in the vapor. अच्छा अब हम equations को use करेंगे. सबसे पहले जो overall material balance है, F is equal to D plus W. ये है ना column. F आ रहा है और D ऊपर से जा रहा है और W नीचे से. तो F is equal to D plus W और F को हमने खुद ही ले लिया base 100. 100 is equal to D plus W. अब हम benzene balance लगा सकते हैं. बेंजीन बैलेंस कैसे लगाएंगे 100 मल्टीप्लाई बाय एक्सएफ क्या है 0.4 इज इक्वल टू डी हमें नहीं पता मल्टीप्लाई बाय 0.9 प्लस डब्ल्यू हमें नहीं पता मल्टीप्लाई बाय 0.1 अब इससे हम डायरेक्ट डी इज इक्वल टू 100 माइनस डब्ल्यू उसको रिप्लेस कर देंगे यहां पे डी की जगह 100 माइनस डब्ल्यू डब्ल्यू आ जाएगा और डी भी आ जाएगा तो यहां भी इन्होंने यही किया W आ गया 62.5 और D आ गया 37.5 किलो यहां तक चीज क्लियर अब हमने निकाले बिकॉज वी नीड टू यूज द टॉप ऑपरेटिंग लाइन इक्वेशन एंड द बॉटम ऑपरेटिंग लाइन इक्वेशन इसमें हमारे पास अच्छा D तो आ गया D भी आ गया और W भी आ गया लेकिन LN और VN LN और VN हमने निकाले एक्स भी पता है हमें एक्स डब्ल्यू भी पता है तो LN VN, LM और VN ये अगर हमारे पास आ जाए तो हम क्योंकि हमारा मेन टारगेट क्या है कंपोजिशंस निकालना कंपोजिशन से हमें पता चल जाएगा कि किस प्लेट पे कितनी कंपोजिशन है और चूंकि हमें ये मालूम है कि टॉप प्रोडक्ट की 0.9 आनी है नीचे वाले की 0.1 हम उसको जारी रखेंगे जब तक नीचे वाली कंपोजिशन ही आ जाती इस तरह हमें पता चल जाएगा कि कितनी नंबर ऑफ प्लेट्स तो Applying these equations, we must find LNVN and LMPN. अब हमारे पास equations हैं। ये LM is equal to LN plus F और LN over D is equal to 3. अब LN over D is equal to 3 अगर हम use करें, D तो है ना हमारे पास, LN निकल रहा है। तो ये हम सबसे पहले करते हैं कि LN is equal to 3D is equal to 112.5. LN निकल रहा है। अब LN निकला है तो हमने जो ऊपर वाला बैलेंस लगाया था VN is equal to LN plus D यहां से VN भी आ जाएगा तो VN is equal to LN plus D LN is 112.5 D is 37.5 तो ये सारा होगा यही काम हम कर सकते हैं बॉटम लेकिन बॉटम में LM कैसे आ सकते हैं LN plus F ये वाली इक्वेशन LM is equal to LN plus F क्योंकि फीड उसमें फीड एंटर होके नीचे वाले कॉलम में मतलब कि स्ट्रिपिंग सेक्शन में ऐड हो गया तो इसलिए एल एम विल बी इक्वल टू ये अब यहां पे देख लेते हैं एल एम इज इक्वल टू एल एम प्लस एफ तो 212.5
और इसी तरह बॉटम पे जब हमने मटेरियल बैलेंस लगाया था तो Vm is equal to Lm plus minus W is equal to 150. तो अब हमारे पास Lm, Vm और Ln, Vn सब आ गए. अब आप इक्वेशन में पुट करें, द टॉप ऑपरेटिंग लाइन इज दिस, बाकी चीजें मालूम है. हमारे पास एक इक्वेशन आ गई जिसमें है वेपर में मोलर मोर वोलेटाइल कंपोनेंट की कंपोजिशन और लिक्विड में मोर वोलेटाइल की कंपोजिशन, और इसी तरह बॉटम ऑपरेटिंग लाइन आ गई जिसमें है वेपर में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट की कंपोजिशन और लिक्विड में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट की कंपोजिशन. अच्छा, अब हम स्टार्ट करेंगे. अब हमारे पास टॉप ऑपरेटिंग लाइन भी आ गई, बॉटम ऑपरेटिंग लाइन भी आ गई इस सिस्टम के. स्टार्ट हम करेंगे सबसे ऊपर से, टॉप प्लेट. जो टॉप प्लेट में रिफ्लक्स भी वापस आ रहा है और जो वेपर बाहर निकल रहा है उसमें उन्होंने खुद कह दिया है कि xd is 0.9, xd is 0.9, यानी कि जो टॉप प्लेट है उस पे जो वेपर कंपोजिशन है दैट इज 0.9. xd is equal to वेपर कंपोजिशन ऑन द टॉप प्लेट दैट इज 0.9. इस 0.9 के अगेंस्ट हम देख लेते हैं कि इन इक्विलिब्रियम जो लिक्विड कंपोजिशन है वो क्या होगी. जरा टॉप प्लेट पे ये जो 0.9 की कंपोजिशन है वो इन इक्विलिब्रियम होगी ना. yes. तो वो कैसे आ सकती है, फ्रॉम इक्विलिब्रियम डेटा, फ्रॉम इक्विलिब्रियम डेटा. तो आप क्या करेंगे कि सबसे पहले ये बाई टी देखेंगे, दिस इज 0.9, ये हम यहाँ पे चुके y है, ये 0.9 के अगेंस्ट इस इक्विलिब्रियम डेटा पे आप नीचे चले गए तो आपको xt मिल जाएगा विच इज तकरीबन 0.79. तो इक्विलिब्रियम डेटा से हमें ये पता चल गया कि टॉप प्लेट पे जो वेपर है उसमें 0.9 है, दैट इज इन इक्विलिब्रियम विद द लिक्विड हैविंग 0.79 कंपोजिशन ऑफ बेंजीन. तो ये इन्होंने किया. देखें सबसे ऊपर क्या किए, the composition xt of the liquid on the top plate is formed from the equilibrium curve and since it is in equilibrium with vapor of composition yt is equal to 0.9 to xt is equal to 0.7. ye equilibrium curve se aa, theek hai, ya equilibrium equation bhi agar diya hua hai to theek. acha, ab niche wali pe kaise karte, niche wali pe hame par top operating line jo hai na ab usko hum istemal kar sakte hain. top operating line mein kya hai ye, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे हमें पता है xn plus 1 क्या है, xn plus 1 यानी कि जो n प्लेट है जिसकी अब हम मालूम करें उसके ऊपर वाली, तो वो तो हमें मालूम हो चुकी है 0.79. आप यहाँ पे 0.79 पुट करें और yn निकाल लें, ठीक है. तो ये ही हमने किया है यहाँ पे, देखें. So the value of yt minus 1 नीचे इक्वेशन 1 एस 0.79 पुट किया इस इक्वेशन में और ये आ गया 0.81. और ये आ गई क्या वेपर की कंपोजिशन, वेपर में कितना बेंजीन है, लिक्विड में कितना बेंजीन है वो कैसे आ सकता है. तो है 0.9 है, लेकिन उसमें से माइनस क्यों करेंगे. देखिए ये बेंजीन मतलब कि याद रखेंगे बेंजीन और टोलीन का नहीं बात हो रही, ये है जो वेपर में बेंजीन है. अब हमने निकालने कि लिक्विड में कितनी बेंजीन हो वो कैसे आ सकता है, इक्विलिब्रियम में ये होगी इन इक्विलिब्रियम विद विद द लिक्विड हैविंग सम कंपोजिशन ऑफ बेंजीन. तो हमारे पास इक्विलिब्रियम कर्व है ना, तो आप क्या करें कि अगेन वही काम करेंगे 0.818 पे चले गए. अब ये है 0.818 और इसको यहां पे नीचे लेके जाएं, ये आपके पास सेकंड वैल्यू आ जाएगी जो कि तकरीबन 0.644 होगी इक्विलिब्रियम कर्व से. यानी कि नीचे वाली प्लेट, पहले वाली प्लेट जो है ये जो ऊपर वाली प्लेट है इसमें जो बेंजीन है in the vapor that is 0.9 and this is in equilibrium with 0.79. नीचे वाली प्लेट में जो वेपर है वो है हमने इक्वेशन से निकाली 0.81 and this is in equilibrium with 0.644 from the equilibrium curve.
अब नीचे वाली अगेन हम करेंगे, अगेन इक्वेशन यूज करेंगे. तो आगे देखें क्या करते हैं. ये देखें अब एक्स 0.644 अगेन उस इक्वेशन में चले जाएं तो हमारे पास आ जाएगी कि बेंजीन इन द टी माइनस टू नीचे वाली प्लेट पे 0.708 है. फिर इक्विलिब्रियम कर्व को यूज करें और एक्स टी निकालें कि दिस कंपोजिशन इज इन इक्विलिब्रियम विद दिस वन फ्रॉम द इक्विलिब्रियम डाटा. फिर नीचे जाएं तो 0.594 दिस इज इन इक्विलिब्रियम विद दिस 0.382. अब ये कब तक जारी रखना है, हमने ये निकालना है कि ये टॉप ऑपरेटिंग लाइन की जो इक्वेशन हम बार बार यूज कर रहे हैं ये कब तक वैलिड है, ये कब तक वैलिड होगी भला, जहां तक फीड नहीं आ रही. फीड के ऊपर वाली टॉप ऑपरेटिंग लाइन है और नीचे वाली बॉटम ऑपरेटिंग लाइन, ये तब तक वैलिड होगी जब तक फीड नहीं आ रही. और फीड की कंपोजिशन क्या है, एक्सएफ इज 0.4. तो यहां पर देखें 0.382 आप ये ऑलमोस्ट इक्वल हो गए. और इसका तरीके का ये होता है कि जब वो जो रिक्वायर्ड कंपोजिशन है ना उससे थोड़ा कम हो जाए ना तो वहां पे आपने खत्म कर देना, स्टॉप कर देना, यानी कि आपकी अब टॉप ऑपरेटिंग लाइन जो रेक्टिफाइंग सेक्शन है दैट इज कंप्लीट 0.382 पे. यहाँ पे आप फीड एंटर करेंगे. एक उन्होंने ये भी पूछा था कि फीड कहाँ पे एंटर करेंगे, तो जो उसके फीड वहां पे एंटर करनी है कि उसके ऊपर थ्री प्लेट्स हो, थ्री प्लेट्स हमने कैलकुलेट की. सो दिस लास्ट वैल्यू ऑफ कंपोजिशन इज सफिशिएंटली नियर टू दैट ऑफ द फीड फॉर द फीड टू बी इंट्रोड्यूस्ड ऑन प्लेट टी माइनस थ्री. फॉर द लोअर पार्ट ऑफ द कॉलम द ऑपरेटिंग लाइन इक्वेशन टू विल बी यूज्ड. अब बॉटम पे शिफ्ट होगा तो वाई टी माइनस फोर, अब यही वैल्यू आप पुट करेंगे लेकिन एक डिफरेंट इक्वेशन में जो बॉटम वाली, तो उसमें 0.498 आ गया, अगेन फ्रॉम इक्विलिब्रियम डाटा 0.298 आ गया. फिर ये चीज जारी रखेंगे कब तक, नहीं अब नीचे वाली जब तक आपके पास एक्स डब्ल्यू ना आ जाए, यानी कि बॉटम जो प्रोडक्ट है वो हमें पता है ना एक्स डब्ल्यू इज इक्वल टू 0.1 से जहां पे कम हो जाएगी ना 0.09 हो जाएगी वहां पे हम कहेंगे दैट इज. तो यहां पे आगे 0.379 अभी काफी, नहीं 0.298 अभी काफी है, 0.208 फिर 0.120 फिर 0.048 इज लेस देन 0.1 यहां पे फिनिश कर. सो दिस लिक्विड x t minus 7 is slightly weaker than the minimum required which is 0.1 and it may be withdrawn as the bottom products. Thus x t minus 7 will correspond to the reboiler and there will be 7 plates in the form. 7 aa gaya t minus. To ye tha feed ja rahi hai uske upar rectifying section mein 3 plate hain uske niche stripping section mein 4 plate hain. हमने निकाल ली बेस्ड ऑन द कंपोजिशन कि फीड का एंटर करनी है बेस्ड ऑन द कंपोजिशन कि कितनी प्लेट है. तो अब इसमें पूरे में कोई क्वेश्चन पूछनी है ये मेथडाइज में, बस आपको चीजें पता होनी चाहिए कि पेपर कंपोजिशन क्या है, लिक्विड कंपोजिशन क्या है. बाकी अगर यहाँ पे कंपोजिशन लेट से होती 0.3 तो यहाँ पे एंटर करते फिर चार प्लेटें ऊपर हो जाती, अगर होती 0.2 तो फिर यहाँ पे एंटर करते यानी कि 5 प्लेट. तो वो डिपेंडिंग अपॉन दैट इसको ज्यादा, अगर जो बॉटम हम प्रोडक्ट ले रहे होते हैं बॉटम प्रोडक्ट उसकी कंपोजिशन लेट से हो जाती 0.02 तो फिर हमें और भी करना पड़ता है इसको, ठीक है.